जैसा कि आपको विदित है कि विगत 8 तारीख की शाम को एक धार्मिक जुलूस के ऊपर एक क्षेत्र विशेष में पथराव किया गया था। पथराव के बाद एक सांप्रदायिक तनाव की स्थिति निर्मित हो गई थी क्षेत्र विशेष में। प्रशासन ने तत्काल इस संबंध में कार्रवाई करते हुए धारा 144 के तहत जो भी आवश्यक कदम थे वो उठाए गए। आरोपियों को गिरफ्तार करके जेल में उनको जेल भेजने की कार्यवाही भी माननीय न्यायालय द्वारा अपराध की गंभीरता को देखते हुए